ओ माय गॉड, ओह शिट, ओह निकल भाई। हाँ क्या हुआ है? चूजे मार दे, जल्दी आए, इतनी चूजा मार दिया ना कर यार। तो ये आपने अंडे का क्या असर किया है? ये क्या किया है? नाश्ता ठंडा हो रहा है, ब्लॉग बाद में बना लेना, पहले नाश्ता कर लें। व्लॉग बाद में बनाऊं, पहले नाश्ता करूं? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अच्छा, सबसे पहले तो मेरे जो 2-4 लोग मुझे मेरे जानने वाले हैं, जो मेरे सुनने वाले हैं, वो जानते हैं कि मैं हमेशा से जो है वो सोशल एथिक्स, ख़ानदानी मसाइल और तरबियती बातों पर जो है वो वीडियोस बनाता रहा हूँ और इंशाल्लाह जहाँ तक मुमकिन हो सका ये सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। लेकिन ज़िंदगी के जो हैं वो कुछ तकाज़े ऐसे हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तो अल्लाह ने मुझे एक नया सफ़र दिया है पोल्ट्री फार्म का। यहाँ रोज़ एक नया तजर्बा होता है, कभी मुर्गियों के साथ, कभी लोगों के साथ, कभी जानवरों के साथ। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ये तजुर्बे जो हैं वो आपके साथ शेयर किए जाएं। लेकिन एक बात तय है, चाहे मैं खेत खलियान की बात करूं या मुर्गियों की, मैं कोशिश करूंगा कि इसमें भी कोई इखलाकी नुक्ता, कोई अच्छी सोच ज़रूर शामिल हो, क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ कारोबार दिखाना नहीं बल्कि लोगों को जो है वो कुछ देने का भी है। तो आप लोग जो है ज़िंदगी के इस खेल में मेरे साथ रहिएगा। ये नया सफ़र भी इंशाल्लाह आपके लिए मालूमाती भी होगा और सबक आमूज़ भी होगा, क्योंकि ये सिर्फ़ एक फार्म नहीं बल्कि एक ऐसा सफ़र है जहां मुर्गियों की कुल कुत्तों की हिफाजत और खेतों की रौनक के साथ साथ ज़िंदगी के सबक भी मिलेंगे। यहाँ मैं आपके साथ रोज़मर्रा के तजुर्बात जो है वो बांटूँगा। लेकिन एक बात फिर मैं बता रहा हूँ कि तय है, हर दिन हर वीडियो में हम सब कुछ ना कुछ सीखेंगे, क्योंकि ये ज़िंदगी का खेत सिर्फ जानवरों का नहीं बल्कि दिलों का भी है। तो आइए मेरे साथ ज़िंदगी के इस खेत में एक नया बाब शुरू करते हैं। तो अब आपको मैं दिखाता हूँ चूज़ा और बाकी जो फार्म की कंस्ट्रक्शन है, जो दिन की रूटीन है, सारे मामलात हैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा जी, सुबह का टाइम है, तो ये अभी मैं शेड के अंदर जा रहा हूँ। खबर है तो एक बड़ी बुरी खबर मिली है। सुबह सुबह जागते हुए इस भाई ने बुरी खबर दी है हमें। एक ये 2 दिन का चूज़ा है। तो ये देखें, कुछ चूज़े इन्होंने बाहर भी निकाले हैं। पहले मैं ये आपको दिखाता हूँ, इनके बारे में बताता हूँ। ये देखें, ये चूज़े सारे गीले हुए हुए हैं जो बाहर हैं। उसकी वजह ये क्यों गीले हैं, असल में वो जो पाइप है, पाइप के नीचे से हमने उसको जो ये शॉपर है इसको कट लगाया हुआ है, तो वहाँ से ये कहीं बाहर आ गए हैं। तो बाहर कोई पानी वगैरह था, यहाँ पे पानी टपक रहा था, तो ये पानी में रहे हैं। क्योंकि अब ये जो बड़े हो रहे हैं, ये शरारती भी हो रहे हैं, तो ये यहाँ से बाहर निकले हैं, तो ये कहीं पानी में बैठ रहे हैं। ठंड की वजह से कुछ जो है मोर्टेलिटी भी हुई है, हमारी चीज़ों की मौत हुई है, वो हमने बाहर फेंक दी हैं। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कोई गर्मी की वजह से या जिस तरह का मौसम जा रहा है या किसी और वजह से मोर्टेलिटी हमारी नहीं हुई। ये बस थोड़ा सा ये है कि 3 बजे के बाद, 3 बजे तक तो हम जागते रहे हैं, इनको देखते रहे हैं। अच्छा जी, ये देखें, ये फीड खा रहे हैं, ये ट्रे के अंदर इनकी फीड है, फीड खा रहे हैं। इसी तरह से यहाँ से ये देखिए, ये पानी पी रहे हैं। ये देखें, चोंच मार के पानी पीते हैं। ये देखें ज़रा, माशाल्लाह जी। चूज़ा सारा सेहतमंद है, तंदुरुस्त है। सारा चूज़ा भाग रहा है, सारा चूज़ा भाग रहा है। चूज़ा तो ठीक है, पानी भी सही से पी रहा है। ये देखें, सारा जो है वो ड्रिंकर्स के साथ सारे खड़े हैं, पानी पी रहे हैं। कुछ अंदर हमने ये ऐसी बोतलें भी रखी हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात कुछ चूज़ा पानी तक नहीं जाता, वो पाइपों तक नहीं जाता, तो उनके लिए फिर हमने जो है ना ये थोड़े थोड़े फासले पे हमने बोतलें रखी हुई हैं। क्योंकि कुछ चूज़ा जो है वो इधर ही जुड़ के बैठा रहता है, वो उठता नहीं है। कुछ सोल होते हैं, कुछ को पता नहीं होता, आदत नहीं है, तो वो फिर उनके करीब ही पानी रख दिया जाता है। चूज़ा तो हमने देख लिया माशाल्लाह, चूज़ा ठीक है। कुछ काम थोड़ा सा अंदर होने वाला है, जहाँ पे नीचे थोड़ा थोड़ा गीला है, बरादा हमारा गीला है, तो वो मैंने अभी लड़के को बोला है कि वो यहाँ से उठाए। तो ये बरादा उठाने लगा है, पाइप इसने ऊँचे किए हैं, तो वहाँ पे खुश्क बरादा डाल देगा, ठीक है। कुछ क्योंकि जो निप्पल्स हैं वो लीक होते हैं, तो वो ये भी उठाने लगा। आए बाहर चलते हैं, नाश्ता देखते हैं नाश्ता क्या बना, हमारे शेफ़ साहब ने क्या नाश्ता बनाया है। जी शेफ़ साहब, आज क्या नाश्ते में दे रहे हैं हमें, बताएं ज़रा जल्दी से। अंडा अंडा
अंडा, सिर्फ अंडा? हाँ जी। क्यों सिर्फ अंडा क्यों, और कुछ नहीं साथ? साथ पराठा। तो ये आपने अंडे का क्या असर किया है, ये क्या किया है? ऐसे कौन अंडा बनाता है? ये टूट गया। टूट गया अंडा? तो ये टूटे वाला मेरा ही है, ये मैंने ही खाना है? और नहीं, ये क्या बात हुई, ये क्या बात हुई? चले जी, अंडा पराठा चाय मिलेगा आज नाश्ता? चले जी, आज अंडा पराठा मिलेगा नाश्ता। हाँ जी अली अदर कैसे हो, काम शाम हो रहा है? हाँ जी। हाँ जी अब्बास कैसे हो, काम शाम हो रहा है? ठीक है, चीज़ों का ख्याल करना है, ठीक है, बार बार अंदर चक्कर लगाना है। क्या हो गया है? ये मुट्ठी। ओ तवा भी तोड़ दिया आपने? ओ हो, ये दिखाएं जरा। ले जी, ये इन्होंने ग्रिप भी तोड़ दी है। ये वैसे ही मुझे 4 दिन से कह रहे थे कि जी नया तवा ला दे, नया तवा ला दे। अब तो ये जानबूझ के इन्होंने तोड़ा कि अब ये ला के देंगे। चलें ला देते हैं जी, कोई बात नहीं, ला देते हैं। हाँ जी रोलेक्स, रोलेक्स, रोलेक्स। हाँ कैसा है, कैसा है रोलेक्स? तेरा करते हैं बाद में इलाज। आए जी इस तरफ देखते हैं कि लेबर लगी हुई है, कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो कहाँ तक पहुँचा है जी। ये शेड है, ये कुछ पे अभी स्लैबें नहीं डली, छत नहीं डली, और ये आगे जितने हिस्से पे छाँव है यहाँ पे उन्होंने स्लैबें वगैरह डाल दी हैं। साजी आप नाश्ता कर लें, आप ये ना नाश्ता ठंडा हो रहा है, ब्लॉग बाद में बना लेना, पहले नाश्ता कर लें। व्लॉग बाद में बनाऊँ, पहले नाश्ता पहले करूँ? नाश्ता तो करें, ब्लॉग बाद चाय, में चाय बनाओ। दी है? हाँ, चाय नहीं भी भाई कर मैं लें। चाय के बगैर नहीं मैं नाश्ता कर सकता, चाय साथ रखेंगे तो मैं नाश्ता करूँगा। आप चाय बनाएं यार, है कपड़े तो ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇੱਥੋਂ ਲਾਇਆ ਕਰੋ, मैं व्लॉग बना रहा हूँ, मैं कपड़े ਇੱਥੇ ਨਾ ਆਉਣ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਭਾਵੇਂ ਧੁੱਪੇ ਨੇ ਉਹ मैले ही नज़र आते हैं, इन्हों ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ला लिया करो। ये जो हमारे मिस्त्री साहब हैं कह रहे हैं माड़ा साहब मुझे भी बीच में लाएं, ये इन्होंने खुद कहा कि माड़ा सा, हल्का सा नहीं कहा। हाँ जी मिस्त्री साहब, शुक्र अल्लाह का जी। शुक्र अल्लाह, काम शाम हो रहा है, हाँ ये बात ठीक हो रहा है? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। नहीं, ਅੱਜ मैं छुट्टी ਤੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਛੁੱਟੀ ਤੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੰਮ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਨ, ਕੱਲ ਆਇਆ ਸਲੈਪ ਵਾਲੇ ਰਾਤ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ? ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਛੁੱਟੀ, ਸਿਰਫ ਗਾਰਡਰ ਗੁੱਡਰ ਰੱਖ ਕੇ ਗਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਚਲੋ ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿਨੇ ਆਇਆ ਕਰਨ, ਰਾਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਆਏ ਨੇ, ਰਾਤੀ 2 ਵਜੇ तक ਅਸੀਂ ਜਾਗਦੇ ਰਹੇ हैं। ਕਾਲ ਆਈ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਸੌਣ ਦੇ। नहीं नहीं सर, उनको बोले कि दिन के टाइम आया करें, रात के 2 बजे तक हम ड्यूटी देते रहे यहाँ पे। चलें जी, ये सेंट्री वाले आ गए हैं, यहाँ पे सेंट्री का काम हो रहा है, सेंट्री का सामान पड़ा हुआ है, ये आ गए हैं। हाँ जी भाईजान ठीक है, आप नाश्ता करके आए हैं कि दें आपको? चलो फिर ठीक है। चलें जी, ये नाश्ता लग गया, नाश्ता करते हैं जी, इधर खुली जगह पे बैठ कर ही नाश्ता करते हैं। तो नाज़रीन हम तो बिछवा रहे हैं। ओए इंज नहीं, इंज नहीं, इंज नहीं, इंज धूल उड़ती पी है भाई, ऐसे जो है ना वो धूल जो है वो उड़ती है, इससे चूज़ा जो है वो बीमार हो जाएगा। आप वो एक पंजा सा बना होता है, उसको लेके आए, उसको आप यूं यूं ऐसे करेंगे ना, वो लेके आए, मैं आपको बताता हूँ, अंदर पड़ा ना, वो लेके आए। हाँ ये वाला, ये इससे सीधा पीछे इसको खींच के लाओ, खींच के इसको पीछे लेके आओ, ले आओ, ले आओ, देखना लेवल भी हो जाएगा। हाँ पीछे ला के उछालना नहीं है, ऐसे ही छोड़ना है, पीछे लेके आओ इसको, ऐसे लंबा लंबा ऐसे लेके जाना है, ठीक है? आगे से खींच के सारा पीछे ले आओ, ये खुद ही एक इसका लेवल भी बन जाएगा और ये उड़ेगी भी नहीं, ठीक है? अच्छा तो नाजरीन, ये हमने आज पल्ली जो है वो उतार दी है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर वो शॉपर था, वो उसके अंदर चूज़ा आता है, तो जिस वजह से हमारे सुबह कुछ चूज़े जो है ना वो मोटेलिटी भी हुई है, अमवात हुई हैं चूज़ों की, तो फिर हमने ये ईंटें लगा दी हैं, ईंटें लगा दी हैं। और चूँकि टेम्परेचर जो है शाम के 4 बज चुके हैं, इसके बावजूद टेम्परेचर जो है वो इस वक्त 35 जा रहा है, तो इस वजह से हमने सोचा कि हम इसको थोड़ा सा मज़ीद जो है खुला कर दें, आज ही खुला कर दें। तो आज खुला करने के लिए हमने ये नीचे चावल का छिलका जो है वो बिछा रहे हैं लड़के, ठीक है, इसको लेवल कर रहे हैं। गर्मी अंदर ज़्यादा होने की वजह से बाहर हम छिड़काव भी कर रहे हैं, फार्म के बाहर पर्दे भी थोड़े थोड़े हमने जो है ना वो नीचे कर दिए हैं, क्योंकि शाम के 4 बज चुके हैं और इसके बावजूद टेम्परेचर जो है वो अभी तक 35 पे चला गया। 1 बजे ये 31 पॉइंट समथिंग था, तो अभी ये 35 पे चला गया। जो शाम हो रही है टेम्परेचर कम होने की बजाय ऊपर चला गया, तो हमने सोचा कि हम एक तो इसकी जगह खुली कर दें और दूसरा ये बाहर पानी का छिड़काव लगाएं। आप जाके देखते हैं लड़कों ने क्या किया है, कहाँ तक पहुँचे हैं। ज़बरदस्त, ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अभी आपने एक और काम करना है, आपने पता क्या करना है ये जो ईंटें लगी हैं ना, ये पर्दा हम पीछे लेके जाएंगे, वहाँ पे लगाएंगे। ये वहाँ ले जाने से पहले जो ये पिछली नालियाँ हैं ये आपने साफ़ करनी है, ठीक है? ये हाँ, ये नालियाँ जो है ना, इनको एक एक दफ़ा हाथ मार लेना, इनको साफ़ कर देना, क्योंकि ये पिछली नालियाँ इस्तेमाल नहीं हुई हुई, तो एक दफ़ा धुल जाएंगी। क्या हाल है जी चूज़ों का, चूज़े मियाँ ये देखें जी, ये ऐसे डराते हैं, ऐसे पड़े होते हैं जैसे पता नहीं कौन सा गम लग गया इनको।
हेलो उठो। गुड देखे बस। हाँ ये सारी अखबारें उठा दो अब, इनकी अब ज़रूरत नहीं है। हेलो, ये कोनों में से निकाला करो, ये एक दूसरे के ऊपर चढ़ के बैठे होते हैं तो यहाँ से फिर जो है ना ये चले। ओए हेलो, ये देखो कहाँ घुसा हुआ है। ओ माय गॉड, ओह शिट, निकल बाहर। देख, ये असल में जो आप लोगों ने पत्थर लगाया ना यहाँ पे, उसमें सुराख था। चलो जी, लगा दिया मैंने। ये जी अब कुत्ते को नहलाया जा रहा है। रोलेक्स कुत्ता नहीं है, ये रोलेक्स है। अच्छी तरह ज़रा, हाँ अच्छी तरह। ये हमारा रोलेक्स है। ये जो है ना अच्छी रखवाली करती है, बाहर का बंदा देखे जो है हमें अलर्ट कर देती है फ़ौरन। लेकिन ये जो रोलेक्स है ना, इसको सिर्फ खाने पीने का शौक़ है। ये कहता है खाने को दिए जाओ और चारपाई पे लेटा रहता है जी। तो नाजरीन, ये हमारी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। बस ये हमने पर्दा ही अब पीछे करना है। ये इंशाल्लाह सुबह करेंगे क्योंकि लड़के थक गए हैं। ये देखें, ये देखें। अब आए, अब चलते हैं क्योंकि रात हो गई है। आज की हमारी क्लोजिंग है, क्लोजिंग करते हैं, देखते हैं हमारी मोर्टेलिटी कितनी हुई है, सारा हिसाब किताब करते हैं। एक चार्ट मैंने बनाया हुआ है टॉपिक के ऊपर, तो वहाँ पे इसको मेंशन करते हैं आज के सारे रिकॉर्ड को। बस इधर आ। दादी वो तेले तेले एप्पल खाई जा रहे हैं, हमें सुलह नहीं मारी वो। यार तुझे मैं काम के लिए जब भी बुलाता हूँ तू आगे से शिकायतें लगाना शुरू कर देता है। वो एप्पल तेले तेले खा रहे हैं, मुझे क्या खा रहे हैं? एप्पल एप्पल खा रहे हैं। आपको नहीं दिया? नहीं, आपको क्यों नहीं दिया? पता नहीं यार वैसे दिया तो मुझे भी नहीं है उन्होंने। छोड़, बदतमीज है, हम अलग से खाएंगे मेरे पास। अच्छा वो मेरी ना अंदर वो कॉपी पड़ी हुई है, वो लेकर आओ। नहीं वो लेके आ, जा लेके आ, जल्दी से लेके आ, जा आजा जल्दी आजा, जल्दी आजा। ले जी, ये हमारा रिकॉर्ड है। किधर गया? आगे से हट, लाइट से हट। ये जरा मोबाइल पकड़। अब हम आज का यहाँ पे मेंशन करते हैं। अच्छा, मेरी राइटिंग वैसे गंदी है नाजरीन, इसके लिए आपने मुझे माफ़ करना है, ठीक है। आज हमारी मोर्टेलिटी हुई है कितनी? 38 और 21, 59 हो गए। इतना ही होता है ना? मेरा हिसाब अच्छा नहीं है। 59। अब हम इसमें से 59 माइनस करें तो कितने बचते हैं? अच्छा जी, ये बनते हैं 73, 714। वो उसने आज फीड कितनी टोटल डाली है उससे पूछो। आज भी जी इन्होंने इतनी ही फीड जो है वो गेन की है। आज भी इन्होंने जनाब इतनी ही फीड जो है वो ली है चूज़ों ने, इससे ज़्यादा नहीं ली। चलो अल्लाह मालिक है। दे दे यार मोबाइल तो जी। तो नाजरीन, ये पहला मेरा, इसको ऑफिशियली आप व्लॉग समझें, पहला व्लॉग समझें। कल वाला जो था वो तो क्या हुआ है? क्या हुआ? चूज़ा सो रहा है? हाँ तो सोने दो। क्या कहता है? सोने दो। अच्छा जी, तो मैं गुजारिश कर रहा था कि मेरा पहला व्लॉग है, ठीक है। ऑफिशियली आप इसको पहला व्लॉग समझें। तो कल से इंशाल्लाह मज़ीद जो है इसमें इम्प्रूवमेंट आएगी, क्योंकि हमें कोई इतना नहीं पता कि व्लॉगिंग कैसे करते हैं, वीडियो कैसे बनाते हैं। कोई हम डायरेक्टर हैं, वो क्या कहते हैं उसको, वीडियो डायरेक्टर तो हम नहीं हैं। तो बहरहाल डेली की मालूमात आपसे शेयर करते रहेंगे। और इसी तरह बस आप लोगों से दुआ की जो है वो गुजारिश है, तो वो आप लोगों ने इस कारोबार की वुसअत के लिए, इसमें बरकत के लिए दुआ करनी है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त ज़िंदगी के खेत से। अल्लाह हाफिज़।